Hello everyone, welcome to Unacademy as well as this session of mine on Unacademy. So as you guys are aware, we are dealing with the summary of an important book of ancient Indian history, that is R. S. Sharma. This lecture is on Harappan culture, right? This is the second session in our Harappan culture. We have dealt with one of the chapter here. So the content for today's chapter is, we will deal how town was being planned, how was the culture, was the political structure, religious practices kya apnai jati thi, aur iske saath saath hum end bhi dekhenge Indus Valley civilization ka. So very warm welcome and very good afternoon to all of you guys present here. Am I audible and clear to you? Can we proceed with the session? Okay, so moving with the session, let me tell you about one of the important thing going on platform of Unacademy, that is Unacademy Combat, India's biggest free scholarship test. You can register over here, it freely organized in Hindi as well as in English language. Every Sunday it is being organized at 11 a.m. in the morning. What you can do is, you can enroll it by using my referral code, that is Tanvi Pahoja 8427. Various handsome scholarships are provided to you if you secure from rank 1st to rank 500 that are listed here. Okay, so do enroll it and participate in this Unacademy Combat. So in the last session, we have dealt the introduction where we have seen the first site discovered under Harappan civilization was a site of Harappa in 1921 by Dayaram Sahani. After that, various such discoveries have been taken place due to which we have abundance of materials or archaeological remains, right? After that, we have found various Harappan sites too, aur inke bare mein hum last lecture mein dekh chuke hain. Harappan sites ke baad hum town planning aur structure ko bhi dekh chuke the. For the today's session, we will be dealing with some important town structures and then moving forward. Among the town structure, the most important was Great Bath found at Mohenjo-daro, right? Great Bath is the finest example of beautiful brick works. The bricks used within this were baked bricks, as well as the measure of this Mohenjo-daro's Great Bath was 11.88 × 7.01. Along in this Great Bath, steps were assigned at the site. राइट यहाँ पर जाने के लिए साइट में कई सारी स्टेप्स बनाई जाती थी. इसके साथ साथ मोहनजोदड़ो के ग्रेट बाथ में चेंजिंग रूम भी अवेलेबल थे. राइट, वॉल्स वर मेड अप ऑफ बर्न्ड ब्रिक्स और यहाँ पर जो पानी इकट्ठा होता था, इट वॉज ड्रॉन आउट बाय आउटलेट. तो एक ग्रेट टाउन स्ट्रक्चर था ग्रेट बाथ का. फिर आते हैं नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट, दैट इज ग्रेनरीज. देखिए, व्हाट वाज ग्रेनरीज, एज वी आर अवेयर दैट ड्यूरिंग द टाइम इंडस वैली सिविलाइजेशन वाज देयर अ प्रैक्टिस टू प्रोड्यूस फूड्स, प्रोड्यूस सीरियल्स वाज देयर. तो उस ग्रेन्स को थ्रैश करने के लिए, स्टोर करने के लिए, एज देयर वाज अ लार्ज पॉपुलेशन टू, दिस ग्रेनरी वाज यूज्ड. लार्जेस्ट ग्रेनरी पाई गई है मोहनजोदड़ो में, वेयर एज लार्जेस्ट नंबर ऑफ ग्रेनरीज, दैट इज 6 इन नंबर, हैव बीन फाउंड फ्रॉम हरप्पा. ग्रेट बात ग्रेनरी. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट टाउन स्ट्रक्चर, बिल्डिंग्स आर सच दैट वी हैव अ यूज ऑफ बर्न ब्रिक्स इन द बिल्डिंग्स एंड दिस इज क्वाइट रिमार्क cable here. Drainage system in the towns were impressive. Every house was attached with the drainage system beside, right, which was a impressive structure. Yani ki hygiene maintain hoti thi. Dekhiye is samay par agar hum dusri civilization ki baat kare, fir chahe wo Mesopotamia ka ho, to this hygiene structure was not present as seen in Indus Valley civilization. जितने भी घर हुआ करते थे उसमें एक कोर्टयार्ड था और बाथरूम अवेलेबल था. यानी कि उस समय पर यह धारणा नहीं थी कि बाथरूम शुड बी अवे फ्रॉम हाउस. सो दिस इज करेक्ट, राइट. कालीबंगन में मेनी हाउसेस हैव देयर ओन वेल्स. वेल्स वर अटैच्ड विद द हाउसेस इन द टाउन ऑफ कालीबंगन इन इंडस वैली सिविलाइजेशन.
टू सम अप, देखिए टाउन स्ट्रक्चर को अगर हम सम अप करें तो हमें ये समझ में आता है कि टाउन्स वर क्वाइट अर्बन इन नेचर. पीपल एंड टाउन स्ट्रक्चर वॉज अर्बन इन नेचर एंड मच ऑफ द अटेंशन वॉज पुट फॉर हाइजीन एज हरप्पन्स डिड. हाइजीन पे यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा ध्यान दिया गया है. तो ये हम पढ़ चुके हैं टाउन स्ट्रक्चर को, राइट. अब हम यहाँ पर डील करेंगे एग्रीकल्चर को. वी विल डील विथ एग्रीकल्चर हियर, राइट. गिव मी अ मिनट. ओके, सो टॉकिंग अबाउट एग्रीकल्चर हियर, नो प्लाउ शेयर हैव बीन फाउंड. देखिए एग्रीकल्चर तो प्रेजेंट था लेकिन इस समय पर प्लाउ शेयर नहीं मिला, कोई भी हो नहीं मिला. दैट इज वेरी मच क्लियर कि इस समय मेटल्स के हो या प्लाउ शेयर नहीं बनाए जाते थे. रेदर इट मे बी ऑफ वुडन और स्टोन हियर, राइट. सो नो सच एविडेंस हैव बीन फाउंड, डू रिमेंबर दैट. लेकिन क्या प्लाउ शेयर का प्रेजेंस ना होना हमें ये बताता है कि लैंड्स को फरो नहीं किया जाता था? नो, द लैंड्स वर फरोड, उसके बाद ही एग्रीकल्चर प्रैक्टिस फॉलो होती हैं. और ये फरोस के हमें एविडेंस कालीबंगन की एक साइट से मिले हैं, फील्ड बर फरोड्स. लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि प्लाउ शेयर नहीं मिले पर फिर भी फील्ड जो है उन्हें जोता जाता था? You have seen in the fields there were linings like that. ये linings किसके लिए की जाती हैं? To plow the land. So और उस land को plow करने के लिए हमें plow share की जरूरत पड़ती है. लेकिन इस समय पर हमें कोई भी ऐसा evidence नहीं मिला जो कि plow share से related है. So this very much clears that plow share वहाँ पर maybe wooden के use किए जाते होंगे, राइट. इसके साथ साथ एग्रीकल्चर की हम बात करें, देखिए एग्रीकल्चर अब मेयर सस्टेनेंस के लिए नहीं था, यानी कि अपनी पूर्ति के लिए नहीं था, बल्कि ट्रेड प्रैक्टिसेस भी बहुत इसमें बढ़ने लगी थी और ट्रेड में लोग इंडल्ज्ड होने लगे थे. इसके साथ साथ गबरबंज और नालास वर फाउंड इन बलूचिस्तान और अफगानिस्तान. बलूचिस्तान और अफगानिस्तान के एरिया में हमें कई नालास दिखे और गबरबंज दिखे. ये हमें क्या इंडिकेट करते हैं? कैनल इरिगेशन को इंडिकेट करते हैं. क्लियर. द पीपल हियर डू नॉट प्रोड्यूस फॉर मियरली सब्सिस्टेंस, यानी कि खुद के खाने के लिए, रेदर देयर वर अदर पीपल्स इन द सोसाइटी टू. देखिए सभी एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को फॉलो नहीं करते थे. इस समय पर कई आर्टिशंस थे, कई मर्चेंट्स थे, ट्रेडर्स थे, ब्राउन स्मिथ्स थे, गोल्ड स्मिथ्स थे. तो वो अपने प्रोफेशन को कंटिन्यू करते हुए फार्मिंग की जो भी उनकी नीड थी वो किसके द्वारा पूरी की जाती थी? यहाँ के फार्मर्स के द्वारा की जाती थी. तो दैट क्लियरली इंडिकेट्स कि यहाँ पर एक्सचेंज ऑफ गुड भी होने लगा, यानी कि मार्केट की डेवलपमेंट भी होने लगी. दिस इज ऑल अबाउट एग्रीकल्चर. अब हम देखेंगे व्हाट डज इंडस पीपल प्रोड्यूस हियर. तो इंडस पीपल प्रोड्यूस्ड व्हीट, बार्ले, राई, पीस, बार्ले अगेन इट इज रिटन, सीसम, मस्टर्ड, राइस और कॉटन. अगेन आई विल टेल यू, देखिए बार्ले जो है तो एमिनेंट क्वालिटी, सबसे अच्छी क्वालिटी का बार्ले हमें बनावली नाम की जगह से मिली है, राइट. बनावली इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक साइट है जो कि हरियाणा में पाई गई है. इसके बाद बात करते हैं क्या ये लोग कॉटन उगाते थे? यस, इवन ग्रीक्स पीपल कॉल्ड देम सिंडोन. अ टर्म वाज गिवन दैट सिंडोन, यानी कि दे वर द अर्लीस्ट कम्युनिटी टू ग्रो कॉटन हियर. सो दीज ऑल आर व्हीट, बार्ले, राई, पीस, बार्ले, सीसम, मस्टर्ड, राइस एंड कॉटन. सभी को यहां तक क्लियर है? ओके, वेरी गुड आफ्टरनून अभी जी. मूविंग टू, ओके, इसके बाद यहां पर एक लाइन है कि इंडस पीपल सोड सीज इन नवंबर एंड रीप देम, हार्वेस्ट देम इन अप्रैल. नवंबर में ये वीट, बार्ले, लाई सभी चीजों को उगाया करते थे और उन्हें हार्वेस्ट किया करते थे अप्रैल में. अब हमें नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पढ़ना है डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स. मीजोलिथिक एज से डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स की प्रैक्टिस स्टार्ट हुई. नियोलिथिक एज में फार्मिंग में कन्वर्ट हो गई और फाइनली हम देखेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन में डोमेस्टिकेशन के साथ साथ यहाँ पर एनिमल की प्रैक्टिस की जाती है,
राइट. देखिए एनिमल्स वर रेज्ड ऑन लार्ज स्केल ड्यूरिंग दिस इंडस वैली सिविलाइजेशन. जो एनिमल्स इस समय पाए जाते थे उनमें ऑक्सन, बफेलो, गॉट, शिप्स, पिग्स, हम्ड बुल, डॉग, कैट्स, कैमल्स, एलिफेंट्स और राइनासोर्स हैं. याद रखिएगा एलिफेंट्स और राइनासोर्स भी इंडस वैली सिविलाइजेशन के पार्ट हुआ करते थे. और यहाँ पर कहीं भी हॉर्स का मेंशन नहीं है, इस पॉइंट को हमें ध्यान रखना है. हॉर्स वाज नॉट प्रेजेंट ड्यूरिंग इंडस वैली सिविलाइजेशन. अब हम मेन बात करते हैं कि हॉर्स का प्रेजेंस नहीं है, लेकिन कई बार ऐसे क्वेश्चंस क्यों आते हैं कि हॉर्स वाज प्रेजेंट इन इंडस वैली सिविलाइजेशन. देखिए क्योंकि हॉर्स का प्रेजेंट डाउटफुल है, हम क्लियर नहीं कर पाए हैं कि हॉर्स थे या नहीं. हमें एक टेराकोटा फिगर मिला है लोथल से, जो कहीं ना कहीं हॉर्स के फिगर से मैच करता है, लाइक दैट ऑफ हॉर्स. और सुरकट टोडा से मात्र एक रिमेन्स मिले हैं, एक बोन्स मिले हैं जो हमें हॉर्स का प्रेजेंस बताती है. तो इतना कम एविडेंस होने की वजह से प्लस क्लियर एविडेंस ना होने की वजह से हॉर्स का प्रेजेंस आज भी डाउटफुल है. तो दिस इज अबाउट ए डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स. तो क्लियर है सभी को? ओके, नाउ वी विल मूव टू टेक्नोलॉजी एंड क्राफ्ट. देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन इज नोन एज फर्स्ट अर्बनाइजेशन ऑफ इंडिया. इंडस वैली सिविलाइजेशन को अब तक की पहली अर्बनाइजेशन कहा जाता है, यानी कि इस सोसाइटी का नेचर कैसा हुआ करता था, अर्बन हुआ करता था. अब अर्बन होने का कारण क्या था? द रीजन बीइंग वाज ब्रोंज एज, इट वाज द एज ऑफ ब्रोंज. तो हम कह सकते हैं कि कैलकुलेटिक एज में भी तो यहां पर कॉपर प्रेजेंट हुआ करता था, तो क्यों हमने उस एज को अर्बनाइज्ड नहीं कहा? देखिए उन लोगों को सिर्फ मेटलर्जी की प्रोसेस आई थी, यानी कि कॉपर का यूज करना आया था, बट दे वर नॉट अवेयर अबाउट मिक्सिंग कॉपर. और यही इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों ने सीखा. इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों ने कॉपर को टिन के साथ मिलाया और कॉपर और टिन को मिलाकर उन्होंने ब्रॉन्ज बनाया, जो कि एक नया मेटल था. राइट, तो दिस इज द ब्रॉन्ज एज. ब्रॉन्ज एज होने के कारण टेक्नोलॉजी, आर्ट और कल्चर में हमें ब्रॉन्ज स्मिथ देखने को मिले हैं. दिस रिजल्टेड एज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आर्टिशंस. इन्होंने कई सारे यूटेंसिल्स बनाए, कई सारे ब्रॉन्ज फिगर और इमेजेस हमें मिली हैं. अलॉन्ग विद दैट वी हैव टूल्स एंड इम्प्लीमेंट्स मेड अप ऑफ ब्रॉन्ज मेटल. तो टेक्नोलॉजी में एक डेवलपमेंट हुई है, इट इज कंसीडर्ड एज ब्रॉन्ज एज. राइट, वी हैव ऑल्सो फाउंड अ पीस ऑफ क्लोथ फ्रॉम द रीजन ऑफ मोहनजोदारो. मोहनजोदारो में हमें एक क्लोथ का टुकड़ा मिला है, जो क्लियरली बताता है कि यहाँ पर वीवर्स का भी प्रेजेंट था, क्योंकि स्पिंडल वॉल भी यहाँ पे मिली है जो कपड़ा बनाने के काम आती है. इस वजह से वीवर्स भी इनकी सोसाइटी का पार्ट हुआ करते थे और वीवर इज अ टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट. दूसरी चीज, जितने भी टाउन और स्ट्रक्चर्स हमने देखे, आई हैव टोल्ड यू दैट दे वर बिल्ड अप ऑफ बर्नड ब्रिक्स, यानी कि ब्रिक बनाने की प्रैक्टिस इस समय शुरू हो चुकी थी. और वो ब्रिक्स बनाने के लिए हमें मेसन्स की जरूरत पड़ी, एंड मेसन्स वर प्रेजेंट इन इंडस वैली सिविलाइजेशन. इसके बाद वी हैव सीन लार्ज स्केल एक्सपोर्ट होने लगा, मेसोपोटेमिया के साथ ट्रेड होने लगा. तो उस ट्रेड को कैसे फॉलो किया जाता था? देखिए शिप के द्वारा. एक सील मिली है हमें, जिसमें शिप का हमें स्ट्रक्चर देखने को मिला है, यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग शिप के बारे में भी जानते थे. तो ये एक टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है. राइट, टेराकोटा मेकिंग. देखिए टेराकोटा इज अ क्ले दैट हैज बीन कन्वर्टेड टू डिफरेंट शेप्स. राइट, तो टेराकोटा मेकिंग में यहाँ पर लोग जुड़ने लगे. इसके साथ साथ गोल्ड स्मिथ पाए गए, गोल्ड ज्वेलरीज बनाई गई. एंड दिस इज अबाउट टेक्नोलॉजी एंड क्राफ्ट. तो ये सभी बातों से हमें ये समझ में आता है, देयर वर प्रेजेंस ऑफ ब्रॉन्ज एज, वीवर्स, क्लास ऑफ मेसन, शिप मेकिंग वॉज प्रेजेंट देयर, टेराकोटा मेकिंग की प्रैक्टिस होती थी, गोल्ड स्मिथ पर प्रेजेंट देयर. सो ऑल दीज फीचर लेड टू अर्बनाइजेशन ऑफ सोसाइटी. इज दैट क्लियर टू एवरीवन?
ओके सो वन पॉइंट इज लेफ्ट हियर, दैट इज बीड मेकिंग. देखिए बीड मेकिंग भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि यहाँ पर बीड्स बनाए जाते थे. अब हाउ वर दीज बीड्स यूज्ड, इफ यू हैव लुक्ड एट दी, ओके हेलो एवरीवन, इफ यू हैव लुक्ड एट दी मूवी ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, मोहनजोदड़ो की जो मूवी थी, तो वहां पर एक सीन था दैट बीड्स वर बीइंग सेल टू ईच अदर, है ना. तो वो बीड्स का उपयोग ज्वेलरीज बनाने में होता था. ये कलरफुल स्टोन्स के फीचर्स होते थे, यूजली यूज्ड फॉर ज्वेलरीज. तो बीड मेकिंग भी की प्रैक्टिस भी टेक्नोलॉजी और क्राफ्ट में एक इम्पॉर्टेंट प्रैक्टिस है. इसके बाद हम बात करेंगे ट्रेड और कॉमर्स की. देखिए अर्बनाइजेशन हो चुका है, शिप मेकिंग की प्रैक्टिस है, एग्रीकल्चर अब मेयरली सब्सिस्टेंस के लिए नहीं है. ये क्लियरली हमें इंडिकेट करता है कि ट्रेड और कॉमर्स वॉज हाइकिंग एट दैट टाइम. इसके साथ साथ हमें ट्रेड और कॉमर्स की एविडेंसेस कहाँ से मिले हैं, देखिए ग्रेनरीज. ग्रेनरीज में आपको स्टोर करने की जरूरत पड़ रही है फूड ग्रेन्स, दैट क्लियरली इंडिकेटेड दैट कि फूड ग्रेन्स का एक्सपोर्ट हुआ करता था. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है सील्स. हमें सुक्तागेंडोर नाम की जगह पर, जो कि वेस्टर्न मोस्ट साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, मेसोपोटेमिया के सील्स मिले हैं. प्लस मेसोपोटेमियन सिविलाइजेशन में हमें इंडियन सील्स मिले हैं. सो इससे क्लियर होता है ट्रेड और कॉमर्स चलता होगा. यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट मिली है मेसोपोटेमिया और इंडिया में. देयर वाज रेगुलेटेड वेट्स एंड मेजर्स टू, यानी कि किसी चीज को नापने के लिए, तोलने के लिए हमें वेट्स और मेजर्स मिले हैं. हालांकि ये एक्सचेंज जो है, क्योंकि वेल एस्टैब्लिश्ड मनी सिस्टम उस समय नहीं था, तो ये जो एक्सचेंज है ये बार्टर सिस्टम की मेथड से हुआ करता होगा. बार्टर सिस्टम का यहाँ मतलब है कि एक सामान देना और दूसरा सामान लेना, यानी कि एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड नो प्रेजेंस ऑफ इंटरमीडिएटरी मनी इज देयर, राइट. अब हम देखेंगे कि ट्रेड और कॉमर्स किसके साथ करते थे हरप्पन पीपल. देखिए दे हैव कमर्शियल लिंक्स विद द पीपल ऑफ अफगानिस्तान, ईरान, सेंट्रल एशिया, टिग्रिस, यूफ्रेट्स बेसिन और मेसोपोटेमिया. अब हमें यहाँ ध्यान देने की बात है, देखिए इस एज को हम ब्रॉन्ज एज कहते हैं, राइट. ब्रॉन्ज किसको मिला के बनता है, ब्रॉन्ज बनता है कॉपर और टिन को मिला के. हालांकि कॉपर भी बहुत ज्यादा मात्रा में इंडिया में अवेलेबल नहीं था, पर राजस्थान की खेतरी माइन से इन्हें कॉपर अवेलेबल हो पाता था. बट टिन वॉज नॉट फाउंड इन इंडिया, तो टिन जो है अफगानिस्तान से मंगवाया जाता था. मेसोपोटेमिया की बात करें, ईरान की बात करें, तो यहाँ पर जो बीड्स मैंने आपको बताए, जो कलरफुल स्टोन्स मैंने आपको बताए, उनका इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता था. और साथ ही साथ कॉटन, वेरियस फूड ग्रेन्स वॉर मेड एक्सपोर्टेड एंड इम्पोर्टेड टू इंडस वैली सिविलाइजेशन. Now talking about Mesopotamia, which have a very good trade with Indus Valley civilization, इसके बारे में हमें कैसे पता चला. देखिए Mesopotamia की inscriptions में mention है that they had trade relations with Meluha from 2350 BC. तो कहीं ना कहीं ये Meluha term जो है, they were used to indicate the people of Indus Valley civilization. वो इस Meluha term से Indus Valley civilization की बात कर रहे हैं, यानी कि they called Indus Valley civilization as Meluha. Along with that, दो हमें जगह मिली है, एक है डिमुन और एक है मकान. These two are the trading centers that lay between Mesopotamia and Indus. So this is how we can clearly explain the evidence found of trade and commerce between various countries in which Mesopotamia was quite important and eminent. Is this clear to everyone? This was trade and commerce. ओके तो ट्रेड एस्टैब्लिश हुआ करता था मेटल्स में, लाइक टिन, कॉपर, प्रीशियस स्टोन्स जैसे कि लैपिस लजूली, स्टीएटाइट और क्वार्ट्स, जो मैं आप लोगों को बता सकती हूँ. ओके सील जो है वो स्टोन से नहीं, देखिए स्टील जो है बेसिकली कॉपर हो गया, या फिर हम कह सकते हैं ब्रॉन्ज हो गया, इनकी स्टील्स बनाई जाती थी. स्टोन की सील्स नो, इट वॉज ऑफ
मेटल्स, बेसिकली मेटल्स, टेराकोटा की सील्स हुआ करती होंगी, राइट? ओके, चलिए बिफोर मूविंग फर्दर लेट मी टेल यू दैट न्यू बैचेस फॉर यूपीएससी सीएसई दैट विल बी टारगेटिंग प्रीलिम्स ऑफ 2021, 22 एज वेल एज 23, ऑल दिस विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम 12th ऑफ मे. सो व्हाट आई सजेस्ट इज हैव अ लुक एट दी बैचेस हियर एंड ज्वाइन दैट टू. देखिए ये एनसीईआरटी बैच की डिटेल है फॉर यूपीएससी सीएसई. एज एनसीईआरटीज आर रेलिवेंट इन योर प्रिपरेशन, दिस बैच इज टू रेलिवेंट. ओके, यहाँ पर एनसीईआरटी का कंप्लीट सिलेबस कवरेज रहेगा दैट विल हेल्प यू टू बिल्ड अ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशंस. लाइव क्लासेस हियर इन टॉप एजुकेटर्स के द्वारा प्रोवाइड की जाएंगी. 12th ऑफ मई से स्टार्ट हो रहे हैं. बायलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश तीनों ही लैंग्वेजेस में ये बैचेस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, राइट? आई डू शेयर मोर डिटेल्स इन बिटवीन द लेक्चर. बिफोर दैट लेट अस मूव एट द सोशल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द पीपल ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन. देखिए सोशली हम बात करेंगे कि क्या सोसाइटी थी, क्या वहां पर वुमेन्स का डोमिनेंस था, क्या मेल का डोमिनेंस था, सोशल स्ट्रक्चर कैसा था, कैसे रहा करते थे, क्या वहां पर रूलर हुआ करता था, ये सभी बातें हम देखने वाले हैं. सबसे पहले बात करेंगे हायरार्की इन सेटलमेंट हैव बीन फाउंड, यानी कि रहने के तौर तरीके में भी हायरार्की देखने को मिली है. हायरार्की का मतलब क्या होता है? बड़े से छोटे की तरफ, राइट? सबसे पहली चीज जो हमने सिटीज की लोकैलिटी में पाई है दैट वाज प्रेजेंस ऑफ सिटैडल. सिटैडल क्या होता है? इट इज द फर्स्ट लोकैलिटी. शायद यहां पर रूलिंग क्लास रहती होगी. देखिए क्योंकि हम इंडस वैली सिविलाइजेशन की स्क्रिप्ट को डेसिफर नहीं कर पाए हैं, उनकी स्क्रिप्ट को पढ़ नहीं पाए हैं, तो व्हाट वी डू हियर इज मियरली विद द आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस वी जज दिस. सिटेडल जो है वो लोअर टाउन से ज्यादा हायर लोकैलिटी थी, राइट? वहां पर जो हमें सोशल स्ट्रक्चर के एविडेंस मिले हैं देयर आर ऑफ लार्ज हाउसेस एंड क्वाइट फोर्टिफाइड. तो आफ्टर दैट वी हैव फाउंड कि सिटैडल जो है ये पहली लोकैलिटी थी और यहाँ पर शायद रूलिंग क्लास रहती होगी. इसके बाद हमें लोअर टाउन का प्रेजेंस भी देखने को मिला है जिसमें कॉमन पीपल रहते थे, यानी कि कॉमन पीपल रेसाइड्स हियर. एंड द थर्ड क्लास हियर वाज मिडिल क्लास सेटलमेंट, यानी कि सिटी के अंदर, टाउन के अंदर तीन डिविजन्स हुआ करते थे. एक था सिटैडल, एक था लोअर टाउन और तीसरी सेटलमेंट थी मिडिल क्लास सेटलमेंट. इट वॉज प्रोमिनेंटली कवर्ड बाय मर्चेंट्स एंड ट्रेडर्स. अब यहाँ समझने की बात यह है कि ये रूलिंग क्लास कौन हुआ करते थे. देखिए देयर इज अ डिबेट विद इन दिस. सम सेज दैट कि प्रीस्ट हुआ करते होंगे क्योंकि मेसोपोटामिया में भी प्रीस्ट जो है वो रूल करते थे सोसाइटी को. सम सजेस्ट देयर दैट दे मे बी ट्रेडर्स या मर्चेंट्स. तो हम इस बारे में बिल्कुल जब रिलीजियस प्रैक्टिसेस देखेंगे तो इसमें हम कंसीडर करेंगे कि प्रीस्ट तो बिल्कुल नहीं थे, मे बी ट्रेडर्स और मर्चेंट्स हुआ करते होंगे. तो इस पॉइंट को ये रिमेंबर रखिएगा, वी विल हैव अ डिस्कशन ऑन दैट टू. नाउ सोसाइटी में अगर हम बात करें तो वॉज देयर सोसाइटी एज एन इगैलिटेरियन सोसाइटी. क्या ये एक ऐसी सोसाइटी थी जहां पर सभी लोग इक्वल हुआ करते थे? देखिए नो, सोशल डिफरेंसेस वर पार्ट ऑफ दी सोसाइटी. जैसे हमने नियोलिथिक एज में, कैल्कोलिथिक एज में देखा था कि सोशल डिफरेंसेस थे, उसी तरीके से इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी सोशल डिफरेंसेस थे. ये हमें वहां से एविडेंस हुए हैं. कई ऐसे घर थे जिसमें मात्र दो कमरे पाए गए. Whereas there were houses which have 12 rooms, so this clearly indicates there were people who were of high class and who were of low class. ये हमें evidently बताते हैं. There were people who used cheap stones and there were people जिनके घरों में, या हमें कह सकते हैं हम बरियल प्रैक्टिसेस के पास, उनके जो है बहुत महंगी ज्वेलरीज मिला करती थी, गोल्ड सेंडर्स ज्वेलरी मिला करती थी. तो ये सोशल ऑर्गेनाइजेशन में, सोशल स्ट्रक्चर के बेसिस से हमने ये पता किया है कि सोशल डिफरेंसेस सोसाइटी में हुआ करते थे. दिस वॉज अबाउट सोसाइटी ऑफ पीपल ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, राइट? अब हम बात करेंगे पॉलिटी की.
पॉलिटिक क्यों इम्पॉर्टेंट होता है? देखिए, किसी भी एक लार्ज स्टेट को गवर्न करने के लिए कोई ना कोई सेंट्रल अथॉरिटी होती है, राइट? जैसे आज भारत के अंदर सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन है। तो बीइंग इंडस वैली सिविलाइजेशन वाज अ ग्रेट, बहुत बड़ी सिविलाइजेशन थी, काफी अर्बनाइज्ड थी, टाउन प्लानिंग के स्ट्रक्चर थे, तो क्या इसको मेंटेन करने के लिए भी कोई सिंगल अथॉरिटी हुआ करती थी? तो कहा जाता है कि देयर मे बी अ सेंट्रल अथॉरिटी, राइट? मे बी टर्म हम यूज कर रहे हैं, हर बातों में उसे हमें ध्यान रखना है। देखिए, जो सिटेडल आपने पाया सोशल ऑर्गेनाइजेशन में, जो सिटेडल आपने पाया जो कि सबसे ऊपर हुआ करता था, शायद ये सोवरन पावर की सीट हुआ करती होगी, राइट? इट मे बी अ सीट फॉर सोवरन पावर। मिडिल क्लास टाउन जो हुआ करता था वो ब्यूरोक्रेट्स का टाउन हुआ करता होगा। ग्रेनरी का जो हमने प्रेजेंस देखा है वो स्टेट की ट्रेजरी हुआ करती होगी। और टैक्सेस में भी गिवन इन ग्रेन्स, देखिए टैक्सेस ग्रेन्स में दिए जाते होंगे, तभी ये ट्रेजरी बनाने की जरूरत पड़ी। इतनी लार्ज ट्रेजरी मोहनजोदड़ो की साइट में मिली है तो क्यों जरूरत पड़ी? दिस इज द रीजन, मे बी टैक्सेस वर गिवन इन ट्रेज। सो दिस इज हाउ पॉलिटी मे बी ऑर्गेनाइज, बट ड्यू टू द लैक ऑफ रिटन एविडेंसेस वी कैन जस्ट थिंक दिस सिचुएशन। इसके साथ साथ अगर कोई पॉलिटी थी, रूलिंग क्लास थी, तो क्यों ना वहां पर स्टैंडिंग आर्मी भी हुआ करती होगी, राइट? इट मे बी प्रेजेंट हियर। बट देखिए, सिर्फ हमें एक हो मिला है सिंग स्टोन का, इसके साथ साथ एक पिक्चर मिली है सोल्जर की सुरका टोडा पे, जो सजेस्ट करती है स्टैंडिंग आर्मी होगी। लेकिन ये बात भी झुटला दी जाती है बाय द फैक्ट दैट कोई भी मिलिट्री वेपन्स, कोई भी मिलिट्री इक्विपमेंट्स लार्ज स्केल पर मोहनजोदड़ो में नहीं मिले। यानी कि इससे हमें एक चीज क्लियर होती है, मे नॉट रूलर बाय पीसली क्लास बट बाय मर्चेंट्स, राइट? एज दे आर कंसर्न मोर ऑन देन कॉन्क्वेस्ट, कॉमर्स देन कॉन्क्वेस्ट। यहां से हमें क्लियर होती है एक बात कि मिलिट्री क्लास नहीं है, सोवरन पावर में प्रीस्ट का इन्फ्लुएंस नहीं है, यानी कि मर्चेंट्स का इन्फ्लुएंस ज्यादा हमें सोसाइटी में देखने को मिलता है, ना प्रीस्टली क्लास का है और ना ही मिलिट्री क्लास का है। तो इससे ये क्लियर होता है ये सोसाइटी कॉन्क्वेस्ट में बिलीव ना करके कॉमर्स, ट्रेड एंड कॉमर्स में बिलीव करा करती थी, राइट? यही कारण है कि रूलिंग सोसाइटी प्रीस्ट नहीं बल्कि मर्चेंट्स और ट्रेडर्स हुआ करते होंगे, और साथ ही साथ स्टैंडिंग आर्मी का एब्सेंस हमें यहाँ देखने को मिला है। तो दिस इज अबाउट पॉलिटी। सभी को क्लियर है यहाँ तक? वेरी गुड आफ्टरनून एवरीवन, थैंक यू। ओके, सो वी हैव कंप्लीटेड दिस पॉलिटी, नाउ वी विल मूव टू द रिलीजियस प्रैक्टिसेस। देखिए, रिलीजियस प्रैक्टिसेस में सबसे पहली बात आती है कि अर्थ गॉडेस का हमें एक फिगर मिला है जो कि टेराकोटा का बना था। अब ये टेराकोटा जो है क्ले के फिगर होते हैं, देखिए बर्न्ड क्ले, जली हुई क्ले होती है टेराकोटा, इट इज बर्न्ड क्ले, राइट? तो ड्यू टू दिस टेराकोटा अर्थ गॉडेस, जैसे मदर गॉडेस भी कहा जाता है या फर्टिलिटी गॉडेस भी कहा जाता है, ऐसा टेराकोटा का फिगर हमें हरप्पा की साइट से मिला है। देखिए, ये टेराकोटा फिगर कुछ इस तरीके से था कि अ वुमन फिगराइन वॉज लाइंग एंड फ्रॉम हर वोम अ प्लांट वॉज ग्रोइंग, उनकी एम्ब्रियो से प्लांट ग्रो कर रहा था। तो इससे क्लियरली एविडेंट होता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग जो है अर्थ गॉडेस यानी कि भू देवी को माना करते होंगे, राइट? अर्थ को यहाँ पर गॉडेस माना जाता होगा, फर्टिलिटी को यहाँ पर गॉडेस माना जाता होगा। ये रिलीजियस प्रैक्टिसेस का पहला एविडेंस है। दूसरी बात, नो एविडेंस ऑफ नेचर ऑफ इनहेरिटेंस हैव बीन फाउंड, क्योंकि क्लियर एविडेंस हमें किसी रूलिंग क्लास का नहीं मिला, इसके साथ साथ इनहेरिटेंस का भी नहीं मिला। इनहेरिटेंस का मतलब होता है कि सक्सेसर ऑफ द रूलर्स हियर, ये एविडेंस नहीं है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इन रिलीजियस प्रैक्टिसेस, पशुपति महाराज, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, मेल डीटी हुआ करते थे पशुपति महाराज, यानी कि मेल गॉड, इनकी सील मिली है हमें मोहनजोदड़ो से, ये याद रखिएगा। अर्थ गॉडेस का फिगर मिला है और साथ ही साथ पशुपति महाराज की सील मिली है मोहनजोदड़ो से,
देखिए ये सील कुछ इस प्रकार की थी, एक योगी पोस्चर में मैन बैठे हैं विथ थ्री हॉर्न्ड हेड, उनके हेड में तीन हॉर्न्स लगे हैं। ही वॉज सिटिंग इन अ योगी पोस्चर, ही वॉज सराउंडेड बाय सम एनिमल्स दैट वर एलिफेंट, राइनोसोर, टाइगर एंड बफेलो टू। इसके साथ साथ उनके पैरों के पास दो डियर्स भी बैठे हुए दिखाई दिए हैं। यू हैव टू रिमेम्बर दिस एनिमल्स, एलिफेंट, राइनोसोर, टाइगर और बफेलो, और ये चारों ही एनिमल्स इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट्स में हमें एविडेंट मिले हैं। Prevalence of phallus worship and female sex organ, right? देखिए शिवा की वर्शिप जो बाद में इवॉल्व करके आई है, वो प्रैक्टिस, रिलीजियस प्रैक्टिसेस कहीं ना कहीं इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी पाई गई थी। तो मेल सेक्स ऑर्गन और फीमेल सेक्स ऑर्गन को इस समय पर पूजा जाता था। ट्रीज और एनिमल्स वर टू वर्शिप, ट्रीज और एनिमल्स को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया। जो गॉडेस, मदर गॉडेस की हम बात कर रहे थे, उनके एम्ब्रियो से एक ट्री निकल रहा था, दैट वॉज पीपल ट्री, राइट? दिस वॉज हाउ ट्री वॉज वर्शिप। एनिमल्स में हमको यूनिकॉर्न की कई सारी सील्स मिली हैं, बुल का प्रेजेंस मिला है। तो दीज एनिमल्स वर टू वर्शिप्ड ड्यूरिंग द टाइम ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट हियर इज देयर वॉज नो प्रेजेंस ऑफ टेम्पल। ये हम लोगों को बहुत अच्छे से याद रखना है कि इस समय पर कोई भी टेम्पल नहीं हुआ करते थे, राइट? आइडल वर्शिप की प्रैक्टिस नहीं थी, टेम्पल वर्शिप की प्रैक्टिस नहीं थी। रेदर द पीपल ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन बिलीव्ड इन ट्री वर्शिप, एनिमल वर्शिप, पशुपति महाराज और अर्थ गॉडेस की पूजा यहाँ पर हुआ करती थी, राइट? इसके बाद, as we have seen many of the things from Indus Valley civilization, here is some miscellaneous information for all of you, right? Miscellaneous information में सबसे पहले हम बात करते हैं हरप्पन स्क्रिप्ट की। देखिए हरप्पन स्क्रिप्ट क्या इस समय के लोगों को लिखना नहीं आता था? स्टोन एज में हमने देखा है कि पीपल वर अनअवेयर अबाउट द आर्ट ऑफ राइटिंग, बट इज दैट ट्रू विद द हरप्पन पीपल? नो, दिस इज अ हिस्ट्री दैट इज प्रो हिस्ट्री इन इट टर्म्स, राइट? प्रोटो हिस्ट्री हम इसे कहते हैं। प्रोटो हिस्ट्री का मतलब होता है कि हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंस तो मिले हैं, इसके साथ साथ हमें लिटरेरी सोर्सेज भी मिले हैं, लेकिन इन लिटरेरी सोर्सेज को हम डेसिफर नहीं कर पाए, यानी कि हम इसे समझ नहीं पाए, अंडरस्टैंड नहीं कर पाए हैं। उसी तरीके से हरप्पन इन्वेंटेड द आर्ट ऑफ राइटिंग, बट इट वॉज पिक्टोग्राफिक इन फॉर्म। किस तरीके की हुआ करती थी? पिक्टोग्राफिक स्ट्रक्चर की हुआ करती थी, एंड इट इज नॉट डेसिफर्ड अप टिल नाउ, अभी तक हम इसे पढ़ नहीं पाए हैं, राइट? वेट्स एंड मेजर्स की बात करते हैं। देखिए ट्रेड होने लगा, सील्स बनने लगी, तो वेट्स और मेजर्स भी हुआ करते थे। यस, वेट्स हैव बीन फाउंड हियर, और ऐसा पाया गया कि 16 एंड इट्स मल्टीपल वर दी ट्रेड, यानी कि 16, 32, इस तरीके का वेट और मेजरमेंट का सिस्टम हुआ करता था ड्यूरिंग द टाइम ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। इसके बाद पॉटरी का प्रेजेंस, ग्रेन्स है यानी कि ग्रेनरी है, तो पॉटरी भी हुआ करती होगी। पॉटर व्हील्स के एविडेंस पाए गए हैं। यहाँ की पोट्रीज में हमें डिजाइन्स देखने को मिले। देखिए हालांकि पोट्री जो है वो नियोलिथिक एज से शुरू हो गई थी, नियोलिथिक एज में हमें पेंटेड पोट्री देखने को मिली, फिर केल्कोलिथिक एज में पोट्री पेंटेड होने के साथ साथ उसमें लीनियर डिजाइन्स भी देखने को मिले हैं। अब हरप्पन सिविलाइजेशन में एक डेवलपमेंट हुई है लीनियर डिजाइंस के साथ साथ, वी हैव सीन फिगर्स ऑफ ट्रीज एंड एनिमल्स टू, सो दिस वाज हाउ दे वर डेवलप्ड विद पोएट्री इटसेल्फ। सील्स की यहाँ बात की गई थी। देखिए सील्स हम एक्सप्लेन कर देते हैं आपको। सील्स वर मेड अप ऑफ पिक्चर्स, यहाँ पर सील्स पर कई सारी पिक्चर्स छाप दी जाती थी, पंच्ड कर दी जाती थी, जैसे कि यूनिकॉर्न की पिक्चर हो, बफेलोस की पिक्चर हो, टाइगर्स हो, गोट हो, एलिफेंट्स हो, क्रोकोडाइल्स हो। रही बात इन सील्स का उपयोग कहाँ किया जाता था, देखिए सील्स का उपयोग उस समय किया जाता था जब ट्रेड प्रैक्टिसेस होती थी, राइट? तो जब भी किसी सामान को दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट किया जाता है तो उसे सील करके एक्सपोर्ट किया जाता था, उसके ऊपर सील लगाई जाती थी।
दिस वॉज प्रेविलेंट. इसके बाद ये सोसाइटी जो है थोड़ी सी सुपरस्टिशियस सोसाइटी हुआ या करती थी, यानी कि अंधविश्वास में ज्यादा विश्वास करती थी. तो ताबीज हमने इस समय पर देखे हैं जिसे एम्यूलेट्स कहते हैं. इट इज नोन एज एम्यूलेट्स, और इन सील्स का उपयोग एम्यूलेट्स बनाने में भी किया जाता था. नीचे लिखा है आप लोगों को कि सील्स आर मेड अप ऑफ स्टीएटाइट फियंस यूज्ड फॉर स्टैम्पिंग एंड मेकिंग एम्यूलेट, स्टैम्प करने के लिए और एम्यूलेट्स बनाने के लिए. कई सारी इमेजेस हमें मिली हैं, जैसे कि एक वुमेन डांसर की इमेज मिली है जो कि खुद ब्रॉन्ज की बनी हुई थी. दूसरी है इमेज ऑफ बियर्डेड मैन हैव बीन फाउंड. देखिए मैन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से था, यहाँ पर उनके वन शोल्डर से अ क्लोथ के पीस का भी एविडेंस मिला है. ये मोहनजोदड़ो से पाया गया है एंड दिस वॉज अ बियर्डेड मैन, राइट. वुमेन्स डांसिंग, ये जो ब्रॉन्ज का फिगर है ये हरप्पा की साइड से पाया गया. टेराकोटा फिगर की हम बात करते हैं. देखिए टेराकोटा मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, ये क्ले हुआ करते थे. इस क्ले से कई सारी टॉयज बने हैं, कई ऑब्जेक्ट्स बने हैं जिनको वर्शिप क्ले यूज किया जाता था. सील्स भी टेराकोटा से बनाई गई और कई सारे फिगर्स भी टेराकोटा से बनाए जाते थे. अब हम यहाँ बात करेंगे कि क्योंकि यहाँ पर ब्रॉन्ज का प्रेजेंस आ चुका था, कॉपर का प्रेजेंस आ चुका था, तो क्या यहाँ पर स्टोन वर्क्स नहीं देखने को मिला? नो, इट इज नॉट ट्रू. देखिए ब्रॉन्ज क्योंकि ज्यादा मात्रा में नहीं पाया जा रहा था, क्योंकि टिन हमें अफगानिस्तान से एक्सपोर्ट कराना पड़ता था, तो इसी वजह से स्टोन वर्क्स मिले हैं. हालांकि स्टोन एज की तरह भारी मात्रा में नहीं मिले हैं, बट वी हैव फाउंड इट. सो मच स्टोन वर्क्स, बट सिटाडल ऑफ डोलावीरा इज अ ग्रेट मॉन्यूमेंटल, राइट. तो डोलावीरा जो है ये एक ग्रेट मॉन्यूमेंटल वर्क है जो कि स्टोन वर्क से बना हुआ है. दिस इज द गुड एग्जाम्पल हियर. सो स्टार्टिंग फ्रॉम द नॉमन कल्चर, इंट्रोडक्शन के बाद मैंने नॉमन क्लेचर आप लोगों को बताया था क्यों इसे हिंडस और हरप्पा सिविलाइजेशन कहते हैं. वी मूव्ड टुवर्ड्स द फेमस हरप्पन साइट्स. टाउन प्लानिंग के बाद हमने कई स्ट्रक्चर्स देखे. वी हैव सीन द रिलीजियस प्रैक्टिसेस. इसके बाद वी हैव कंटिन्यूड विद सम ऑफ द पॉलिटिकल एंड सोशल स्ट्रक्चर, राइट. After that miscellaneous details, now we have to see कि why this great Indus Valley civilization has faced a decline, has faced an end. इसका अंत क्यों हो जाता है? क्योंकि ये तो एक organized society थी, तो एकदम से Indus Valley civilization कहाँ गायब हो गई, right? इसके reason में सबसे पहला reason माना जाता है environmental factors. देखिए ये जो factors हैं, आज तक कोई क्लियर थ्योरी नहीं दे पाया इंडस वैली सिविलाइजेशन की डिक्लाइन की. देयर आर वेरियस डिफरेंट थ्योरीज प्रोपोगेटेड हियर एंड वी विल लर्न हियर व्हाट आर दी थ्योरीज. सबसे पहली थ्योरी दी जाती है सरस्वती नदर रिवर के डिसअपियर होने की, राइट. नाउ वी विल मूव दैट कि ये सिंध रीजन को ऑक्यूपाई करता था. हरप्पा सिविलाइजेशन का जो एरिया है ये सिंध रीजन को ऑक्यूपाई करता था, राइट. ऐसा कहा जाता है कि यहाँ से इंडस और सरस्वती नदी के तट पर कई सारे इंडस वैली साइट्स हमें पाए गए हैं. लेकिन लोगों का ऐसा मानना है, हिस्टोरियंस का ऐसा मानना है कि सरस्वती नदी जो है डिसअपियर हो जाती है, और इस डिसअपीयरेंस से लोगों को वाटर का लैकेज, दे फाउंड लैक ऑफ वाटर फॉर देयर सब्सिस्टेंस एंड दिस क्रिएटेड द एंड ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन. लेकिन इस थ्योरी को भी सही नहीं माना गया. अगर सरस्वती नदी का डिक्लाइन हो भी गया, वो डिसअपर भी हो गई, तो इंडस नदी काफी थी ना, राइट. इंडस नदी काफी थी, या इंडस नदी के आसपास की जो सेटलमेंट्स हैं वो तो नहीं डिसअपियर होती, तो इसको नहीं माना गया. इसके बाद बात आती है रेनफॉल की. देखिए जो सिंध का जो रीजन है, आज के समय पर हम बात करें राजस्थान गुजरात सिंध का रीजन है, ये डेजर्टेड एरिया है. ये ऐसा एरिया नहीं है जहां बहुत ज्यादा रेनफॉल होती है. लेकिन जब हम इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ रहे थे, तब हमने देखा कि सिटीज के आसपास बहुत बड़ी बड़ी वॉल बना करती थी जो बताती हैं कि यहाँ पर फ्लड्स जो है वो फ्रीक्वेंट हुआ करते थे.
राइट, देयर इज अ डिफरेंस इन एनवायरमेंट. उस समय से आज तक कई सारे एनवायरमेंटल फैक्टर्स चेंज हुए हैं, जिसकी वजह से उस समय का सिंध का रीजन जो कि फर्टाइल हुआ करता था, आज का समय उसमें डेजर्टेड एरिया है. राइट, तो ऐसा कहा जाता है कि रेनफॉल डिक्रीज होने की वजह से इंडस वैली सिविलाइजेशन हैज वेंट टू एन एंड. एंड द लास्ट ईयर इज सेड दैट कि डैम फॉर्मेशन, बड़ी बड़ी वॉल्स जो फ्लडिंग के लिए बनाई गई, इट फर्दर लेड टू फ्लडिंग, मोर फ्लडिंग होने लगी. राइट, अगर हम मोहनजोदड़ो की मूवी देखें, हालांकि काफी एक्सजरेटेड है, पर उन्होंने भी यही रीजन को चूज किया है. तो कई सारे फैक्टर्स अलग अलग हिस्टोरियंस के द्वारा दिए गए, जिसमें सेकेंड इंपॉर्टेंट है ट्रेड और कॉमर्स का फैक्टर. देखिए, ट्रेड और कॉमर्स में सडन एंड हो जाता है मेसोपोटेमिया के साथ ट्रेड. व्हाई? अ न्यू स्टेट हैज बीन ड्राउन अंडर एलाम. एलाम के अंदर मेसोपोटेमिया और इंडिया के बीच में एक नया स्टेट राइज होने लगता है, और ये स्टेट डिक्लाइन कर देता है इंडिया और मेसोपोटेमिया के ट्रेड को. अब ट्रेड का डिक्लाइनेशन बहुत ज्यादा अफेक्ट करता है मर्चेंट और ट्रेडर्स की सोसाइटी को. दिस इज दी वन ऑफ रीजन गिवन. It decreased the import and export of the people. And the third important point here is intrusion on foreign people. ऐसा माना जाता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय कुछ फॉरेन इन्वेजन्स हुए, कुछ फॉरेन पीपल का इंट्रूजन हुआ. अब ये एविडेंस कैसे माना गया? देखिए, अभी तक ऐसी सोसाइटी जिसमें हमें कोई भी मिलिट्री स्ट्रक्चर्स नहीं मिले, वेपन्स नहीं मिले, टूल्स नहीं मिले, वहां पर होर्ड्स मिलने लग जाते हैं. ज्वेलरीज जो कि भारी मात्रा में एक ही जगह पर दफनाई गई, इसके साथ साथ बहुत सारे स्कल्स एक ही घर में मिले. तो ऐसा कहा जाता है कि शायद किसी ने अटैक किया होगा, जिसकी वजह से ज्यादा मात्रा में इंडस वैली सिविलाइजेशन की लोगों की एक जगह पर ही डेथ हो गई. दूसरी बात, नए एक्सेस, डॉगर्स, नाइफ फाउंड एट मोहनजोदड़ो. मोहनजोदड़ो की साइट पर न्यू स्ट्रक्चर ऑफ न्यू एक्सेस, डॉगर्स, नाइव्स हैव बीन फाउंड. दिस मे बी अ कॉज. और लास्ट यहां पर बात है कि बलूचिस्तान के रीजन में हमें हॉर्स का एविडेंस मिला है. तो दीज ऑल आर द रीजंस दैट आर कॉजेस फॉर द एंड ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन. अब एक क्वेश्चन लोगों के मन में अधिकतर आता है कि क्या इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन आर्यंस के इंट्रोडक्शन की वजह से हुआ है? क्या ये फॉरेन इन्वेजन की जो हम बात कर रहे हैं, ये आर्यंस के द्वारा किया गया था? देखिए, आफ्टर वेरियस स्टडी, आफ्टर वेरियस रिसर्चेस, स्कॉलर हैव गिवन दैट व्यू दैट दिस इज नॉट करेक्ट. क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो लेटर फेज है वो 1700 BC तक खत्म हो जाता है. हालांकि आर्यंस के इंट्रोडक्शन का एविडेंस हमें 1500 BC से पहले कहीं नहीं मिला. तो हालांकि वी कैन नॉट से दैट कि आर्यंस आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिक्लाइन ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन. तो इज दैट क्लियर टू एवरीवन? दिस वॉज द शेड्यूल्ड सेशन फॉर टूडे. Okay, before ending the session, let me give you the information of one subscription to Crack It All. GS Plus Optional Combo, Iconic GS Plus Optional Combo, ये दोनों अगर आप लेते हैं तो पहले आपको सिर्फ 10% डिस्काउंट अवेलेबल था. Now, with this optional combo, we provides you 25% extra off. That is in total 35% off. What you can do is, you can use my referral code, that is TanviPahuja8427, taking this subscription, right? It is 35% off, great offer presented to Bayan Academy. Here is the price detail too. For 1 year, old price aap dekh sakte hain aur naye price mein changes aap dekh sakte hain, right? For 2 year, it is 83,100 aur yahan par iconic ke saath bhi naye prices aapko diye gaye hain. Offer is valid only till 12th of May. So do not take the time. Hurry up and get this subscription. So this was all about for today. We will meet daily at 2 p.m. Along with that, I take special classes on Unacademy's platform too. Morning at 10 a.m. इसके बाद 6 p.m. पे मेरी एक क्लास रहती है, and at night 10 p.m. too. So thank you everyone for joining the session. We will meet in the next class. I hope you all are doing great.